वालेकुम नाजरीन मैं सैदा ज़ाहरा आबदी आपकी मेज़बान एक गुजारिश पोस्ट शुरू करने से पहले कि मेरा चैनल अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकॉन पर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको आसानी मिल सके मेरी आज की पोस्ट का अनवान है इज़्ज़त वाले कब्रस्तान और इसके हवाले से मैं क़ुरान पाक की का एक फ़रमान पेश कर रही हूँ परवर आलम का कि तुम में से किसी को नहीं मालूम कि कौन कहाँ मरेगा और कहाँ गड़ेगा अब देखिए मरने का फ़लसफ़ा क्या है गड़ने का फ़लसफ़ा क्या है परवर आलम का इंसान कहीं पैदा होता है कहीं जाता है कहीं उसके कज़ा आती है और कहीं और वो दफन होता है बहरहाल हुआ यूँ कि कुछ महीने पहले मेरी नज़र एक ख़बर से गुज़री जिसमें कहा गया था कि इस्लामाबाद के फ़लाँ इस्लाम फ़लाँ सेक्टर के मरहूमिन को फ़ला फ़ल कब्रस्तान तफी की इजाज़त मिलेगी वरना तो नहीं दूसरे सेक्टर वालों को नहीं मिलेगी इस ख़बर ने मुझे माजी के एक वाक़े में पहुंचा दिया हुआ यूँ कि जब कराची आबाद हुआ महाजरीन से तो यहाँ भी कैटेगरीज़ वाइज़ आबादियाँ बनाई गईं। मिडिल क्लास की अलग थी दरमिया उसके गर, गरीब गरबा की अलग थी बस्तियाँ अलग थी और डिफेंस सोसाइटी कराची की क्रीम वाले लोगों की आबादी थी अभी आबादी बन गई बड़ा बड़ी शान वाली आबादी थी अब तो खैर इतनी नहीं रही क्योंकि यूनिवर्सिटी रोड पे इससे भी ज़्यादा अच्छी आबादियाँ बन गई हैं बहरहाल आबादी बन गई और लोग वहाँ जौक दर जौक जाके बसने लगे बड़ा नाम था आबादी में क़ब्रस्तान की जगह भी रखी गई और फिर हुआ यूँ कि आबादी तो बढ़ती रही क़ब्रस्तान का रकबा वही का वही रहा उसका नतीजा बिलाखिर ये निकला कि एक वक्त वो आया कि क़ब्रस्तान में जगह नहीं बची अब एक घराने में एक आला आलादार का इंतकाल हो गया अब इंतकाल होने पर बेटों बेटियों की में दो आरा हो गई एक पार्टी ने कहा कि तदफ़ीन होगी तो डिफेंस वाले कब्रस्तान में होगी दूसरे ने कहा कब्रस्तान में तो चिड़िया के बच्चे की दफन होने की गुंजाइश नहीं है वहाँ कहाँ से हो सकती है जब पहली पार्टी मुसर रही तो दूसरी पार्टी बिल आखिर मजबूर होकर चली गई डिफेंस के कब्रस्तान में क़ब्र की जगह तलाश करने मरहूम के दोनों बेटे फिरते रहे इधर से उधर कब्रस्तान में कोई जगह ही नहीं नज़र आई फिर एक जगह उनको आवाज़ें सुनाई दी कुछ लोगों की वहाँ पर वो आवाज़ों के सिमट गए वहाँ पे दो चार आदमी बैठे हुए थे खुशगपियाँ करते हुए अब ये पहुँचे वहाँ पे और उनके पास कुल्हाड़ा कुल्हाड़ा या कुल्हाड़ी जो भी कहिए जो ज़मीन खोदने के लिए होती है और फावड़ा रखा हुआ था जो कब्र की खुदाई के लिए काम आते हैं ये पहुँचे और इन्होंने पूछा कि कब्र मिल जाएगी तो एक ने बड़े वसूख से कहा हाँ जी मिल जाएगी तो कहाँ कहा मिलेगी तो कहा कि जहाँ तुम कहोगे वहाँ मिल जाएगी तो एक बेटे ने कहा कि हमें छाँव वाले दरख्त के नीचे कब्र चाहिए क्योंकि घर में ये कह दिया गया था कि ये शर्त होनी चाहिए साथ में कि छाँव वाला दरख्त हो उसके नीचे क़ब्र हो उसने कहा बोलने वाले ने कहा हाँ जी कब छाँव वाले दरख्त के नीचे मिल जाएगी और सामने ही एक छाँव वाला दरख्त था उसके नीचे कब्र बनी हुई थी तो उसने कहा कि ये जो छाँव वाला दरख्त नज़र आ रहा है ना इसके नीचे हम आपको कब्र दे देंगे तो एक बेटे ने कहा कि यहाँ तो क़ब्र है यहाँ कैसे मिल सकेगी तो कहा कोई बात नहीं हम हड्डियाँ निकाल के इधर उधर कर देंगे और कब्र आपको तैयार करके दे देंगे अच्छा कुछ देर खामोश रह के बेटे ने कहा चलो मंजूर है छाँव वाला दरख्त भी है और डिफेंस का कब्रस्तान भी है कोई बुरा सौदा नहीं है अब यह हुआ कि पूछा कि कब मिलेगी कब्र क्योंकि जनाज़ा तो तैयार हो जाएगा जोहर के बाद सुबह इंतकाल हुआ है तो उसने कहा आदमी ने जो गोरकन बना बैठा था उसने कहा देखो जी मगरिब तक तो लोग फातिहा पढ़ने आते हैं अपने जनाजों की अपने मरहूमीन की अगर वो हमको बनी हुई कब्र खोते देखेंगे तो फिर हमारे तो लेने के देने पड़ जाएंगे और इसलिए बेहतर यह है कि मगरिब और इशा के दरमियान हम तुम्हें क़ब्र तैयार कर देंगे जब लोग वफात पढ़ के जा चुकेंगे और तुम इशा के बाद अपने जनाजे को ले आना तदफीन के लिए ये शर्त भी मंजूर कर ली बेटों ने और पूछा कितने पैसे लगेंगे आदमी ने कहा कि पाँच हज़ार पाँच हज़ार उस ज़माने में बड़ी चीज़ होते थे बस वो बेटे ने निकाल के पाँच हज़ार दे दिए और ख़ुशी ख़ुशी घर आ गए के डिफ़ेंस के कब्रस्तान में क़ब्र की जगह मिल गई अब जनाज़ा तैयार हो गया और फिर ईद में रखवा दिया गया जहरता इशा के वक्त तक के लिए अब जनाजे के लिए इशा के बाद तमाम लोग आ गए दो बड़ी बड़ी बसें जो हैदराबाद वाली होती है ना हैदराबाद नवाबशाह जो बड़ी बड़ी बसें चलती हैं वो दो बड़ी बसें थी जनाजे के शुरामे और लाकात गाड़ियाँ थी क्योंकि बड़े उहदेदार थे अब जनाजे का जुलूस चला कब्रस्तान तो दोनों बेटे उतर के अब वहाँ कब्रस्तान में घो अंधेरा हाथ को हाथ ना सुझाई दे ज़रा सोचिए कराची वो बस्ती है वो शहर है जिसमें जिंदों को लाइट नहीं दी जाती तो ना के मुर्दों के शहर में लाइट दी जाए अब उतर के दोनों बेटों ने टॉर्च की रोशनी में क़ब्र तलाश करनी शुरू की जनाजे के का भी उतर के खड़े हो गए गाड़ियों से अब वो ढूंढते फिरे पूरे कब्रस्तान में ढूंढते फिरे कहीं ना मिली कब्र बिल आखिर एक बेटे ने कहा कि देखो भाई ये रही निशानी मैं इस जगह निशानी लगा के गया था ताकि परेशानी ना हो और वो हमें चकमा दे गया है आदमी और यहाँ कोई कब्र वब्र नहीं है हमको वापस जाना पड़ेगा तब दूसरे भाई ने भी एक अपने भाई की तोसीक़ की और वो लोग जनाजा वापस लेकर चले और ईदी सेंटर में जनाजा वापस रखवाया गया जनाजे के शुरा अपने अपने घरों को लौट गए अब जो हज़रत कह रहे थे घर में कि कराची में और भी अच्छे क़ब्रस्तान हैं जहाँ पे तुम तकफीन कर सकते हो फिर उनसे ही रुजू किया गया और उन्होंने बताया क़ब्रस्तान का नाम कि तुम यहाँ रुजू करो यहाँ पे क़ब्र बनवाओ अब इस सारे मामले से एक अलग हट के मैं आप से लोगों से सवाल कर रही हूँ अपने नाजरीन से कि इंसान कितना ही तालीम याफ़्ता हो जाए कितना ही बड़ा अहदेदार हो जाए कितनी ही बड़ी बस्ती में रहता हो अगर उसके ज़मीर में ज़िंदगी की रमक ईमान की रमक ज़िंदगी की नहीं ईमान की रमक नहीं है तो वो ऐसे ही फैसले करेगा मैं अपने दिल पे हाथ रख के सोचती हूँ कि मैं मर चुकी हूँ मेरी हड्डियाँ मेरे क़ब्र में हैं कोई भी आता है मेरी कब्र का सौदा करता है किसी दूसरे जनाजे के लिए मेरी हड्डियाँ इधर उधर कर दी जाती हैं जब मेरे बच्चे फातिहा पढ़ने आएंगे मेरी कब्र पर वहाँ दूसरा दूसरी कब्र मिलेगी दूसरे का नाम होगा दूसरे का कतबा होगा मेरा कतबा तो फेंक दिया गया होगा तो मेरे बच्चों के दिल पर क्या गुजरेगी ये जो हम यहाँ पर अपने ईमान का मुजाहरा करते हैं बेईमानी से लबरेज़ ईमान इसका कोई वो है ये इस ज़मीर को जगाया जा सकता है और इस ज़मीर को जगा कौन सकता है सिवाय अल्लाह रब्बुल आलमीन के शैतान ज़मीर को सुलाता है और अल्लाह जगाता है इसलिए हमें दुआ करनी चाहिए कि परवर आलम हमको मुर्दा ज़मीर ना बनाए ईमान फरोश ना बनाए वो कैसे बेटे थे जिन्होंने एक क़ब्र का सौदा किया उसको तो छोड़िए जो गोरकन बना हुआ था जाली गोरकन उसको तो छोड़िए उसका काम यही होगा कि वो किसी सूरज से अपने दो चार पैसे कमा ले। लेकिन इन बामीर लोगों को जो के बेज़मीर थे जो डिफेंस में रहते थे क्या ये जेब देती थी, थी बात कि वो एक कब्र का सौदा करके अपने मरहूम को वहाँ तक दफ्न के लिए ले जाएँ और तदफीन करें उसकी हरग़ नहीं हरगिज नहीं हरगिज नहीं बस मेरी मेरी पोस्ट यहाँ पे तमाम है और खुदा बंद करीम हमें अपने आमाल के लिहाज से अपना अजीज करे आबादी के लिहाज से या स्टेटस के लिहाज से या सोना चांदी के लिहाज से दुनियावी जाहो मर्तबा के लिहाज से अजीज़ ना करे हमें हमारे आमाल के लिहाज से अजीज़ करे परवरदिगार आलम और हमारी हमें दुनिया में भेजा है तो हमें इज़्ज़त की मौत भी अता करे इज्जत की तदफीन भी अता करे बार और किसी भी लालच में मुबला ना करे व आखिर दावाना अलमदिल्ला रबालमीन वसलात वसलामरमसलिन वल तयबीन ताहरीन इस दुआ के साथ इजाज़त चाहूँगी कि परवरदिगार आलम आपके घरों में नमतों की बरसात भेजे और आपको ज़िंदगी की बेहतरीन खुशियाँ अता फ़रमाए और आने वाली हर मुश्किल घड़ी से महफूज व मामून रखे आमीन सुम्मा आमीन। अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए खुदा हाफ अमान अल्ला